दोस्तों ये मल्टीमीडिया स्पीकर है। आप देखिए इसका लोगो ब्रांडिंग इस टाइप की है और यहाँ इसका कुछ मॉडल नंबर लिखे हुए हैं। और इसमें दोस्तों प्रॉब्लम है, ये कुछ इस टाइप का है और इसमें प्रॉब्लम है आवाज़ नहीं आ रही है। ऑन ऑफ तो हो रहा है, चल रहा है और ब्लूटूथ भी कनेक्ट हो जाता है पर साउंड नहीं आता है। तो इसकी प्रॉब्लम है ये वाली आईसी, ये जो दिख रही है आपको, ये आईसी ख़राब है इसकी। हाँ ये वाली बड़ी जो आईसी दिख रही है ना, जिसके दोनों तरफ टांगे, ये वाली ख़राब है। इसके नंबर है 5325 और ये आईसी मार्केट में मिलती नहीं है इजीली। तो इसको ठीक करेंगे हम। ये देखिए ये वाला, ये मॉड्यूल लगाएंगे इसमें। अब ये आईसी इसके अलग नंबर है इसलिए आईसी तो नहीं लग सकती, पर इसकी पूरे मॉड्यूल को इसमें लगा देंगे अपन। यहाँ पूरे को ही अंदर सेट कर देंगे वायरिंग करके और फिर इस तरह से इसको चलाएंगे। दोस्तों इसमें ये मॉड्यूल लग गया है इसमें, ये देखिए ये लगा दिया मैंने इसमें। और इसकी यहाँ पे जो आईसी थी इसे भी निकाल दिया, ये रही आईसी, ये पड़ी है। तो इस आईसी को भी निकाल दिया क्योंकि ये वोल्टेज ड्रॉप करती थी, तो इसे निकाल दिया। और अब इसकी वायरिंग कर देते हैं और बाकी वायरिंग। दोस्तों ये बिल्कुल ओके हो गया। ये देखिए यहाँ पे ब्लू लाइट जो कि ये इंडिकेट कर रही है, कंटिन्यू चल रही है अभी। और ये देखिए ये वायरिंग इस तरह करी मैंने और बाकी के वायर जो है इधर इस तरह से कनेक्ट कर दिए। ये देखो है ना, पावर का वायर हो गया, ऑडियो का हो गया, स्पीकर का वायर इधर लग गया। और अभी ये स्पीकर बिल्कुल ऑन है, चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं। मैं चला के दिखाऊँ आपको फ़ोन से। एक मिनट से चलाते हैं अभी। ये देखिए ये लाइट इंडिकेट कर रही है, हो गया, सही चल रहा है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों। थैंक यू।